एक जंगल में एक बहुत ही ताकतवर शेर रहता था। उसे पूरे जंगल पर वह राज करता था। परंतु एक दिन जब वह सो रहा था तो 4-5 हाइना ने उसके ऊपर हमला कर दिया, जिससे शेर बहुत घायल हो गया, पर वह बच गया। वह जब ठीक हुआ तो उसने हाइना को सबक सिखाने का सोचा और वह अकेले उन 4-5 हाइना से लड़ने लगा और सारे हिना को एक एक करके हरा दिया और जोर से दहाड़ा और बोला, यह जंगल सिर्फ मेरा